ये ग्रिल हमारी लगी हुई है, इसमें पीछे से डक्ट होती है, ये यहाँ से थ्रो होता है। ये हमारी मशीन है। मशीन से ये जो पाइप गया है, ये पाइप हमारा ड्रेनेज का है, पानी का। ये एसी की पाइप जो कॉपर के पाइप कनेक्ट या आउटडोर से कनेक्टेड है, और इससे आगे डक्ट निकल रही है। तो डक्ट जाके ही आगे वो फिर थ्रो दे रही है। ये इसका ट्रैप डोर बना हुआ है वुडन से, यहाँ से थ्रो है सामने से, बाकी रिटर्न के लिए ग्रिल है पूरी शो के लिए।